Hey everyone, it's your girl Shalini. Welcome back to my channel. I really hope you are doing well. So this is the morning time and this is gonna be hair coloring vlog. I'm coloring my virgin jet black hair. I have been planning to color my hair for over a year now and finally I decided to do it before my birthday to have like some change or to have a glow up or transformation, you all can say that. I'm nervous and excited about it, but more or so nervous about it. Now, I had colored my hair in the past, about like 4 years ago, I colored my hair. I had like burgundy stripes all over my hair and those hair has like grown back. So now I have like virgin jet black hair. So yesterday I went to salon, Tony and Guy. वहाँ पे मैंने उनसे सवाल किए काफी सारे कि कितना टाइम लगेगा हेयर कलरिंग में, कितना पैसा लगेगा, क्या लॉन्जिविटी रहेगी, कौन सा कलर कराना है मुझे, everything basically. And I was pretty happy with the consultation that they did and they also showed me some pictures like their work that they have done. So I'll be getting a haircut and then they will be coloring my hair. It's gonna be like 3-hour process or maybe 3 to 4 hour process. I'm gonna go take shower, get ready. I might not wash my hair because they are gonna wash my hair before cutting my hair. So yeah, I'm gonna see you in a while after taking shower. So I try my best to film and vlog the entire process and I will try my best again to explain you ki kya chal raha hai mere baalon mein basically. So first thing that they did is washed my hair using shampoo and conditioner to prep my hair for the haircut and uske baad hair coloring. And shampoo and conditioner karne ke baad gile baalon mein hi Manish the hairstylist asked me ki kitne aapko length rakhna hai baalon ka. So I told him that I just want a straight cut from the bottom, that is niche se mere baal even lagne chahiye. So he trimmed away 3 inch of the length of my hair jo कि थोड़े से रफ भी हो रहे थे एंड देन सामने से थोड़ा बहुत ऐसे ट्रिम दिया था उन्होंने मेरे बालों को. सो दैट वाज द एंटायर हेयर कट व्हिच टुक अराउंड लाइक 10 मिनट्स टू डू ऑन माय हेयर एंड देन ही ब्लो ड्राइड माय हेयर. वो वाला प्रोसेस मैंने फिल्म नहीं किया बट दिस इज व्हाट माय हेयर इज लुकिंग लाइक. मैंने मास्क यहाँ पे निकाल दिया था बिकॉज नोबडी वाज देयर इन द रूम एंड नाउ बिगिंस द हेयर कलरिंग प्रोसेस फॉर माय हेयर. सो वो सेक्शन बाय सेक्शन मेरे बालों में हेयर कलर कर रहे थे. सो ही टुक 1 inch सेक्शन ऑफ माय हेयर एट अ टाइम एंड देन ही बैक कोम्ब्ड सम ऑफ माय हेयर एंड देन ही बिगेन द balayage highlights on my hair. So balayage is a technique of freehand painting highlights onto the hair, creating a soft and natural gradation of lightness towards the end. ये जो मैंने अभी बोला ना, ये मैंने Google में पढ़ के आप लोग को बताया है. So you can also Google की balayage hair होता क्या है basically. Let me tell you guys, this is a lengthy process. I mean, करीबन 1 घंटे से तो मैं बैठी हुई थी चेयर में and Manish was coloring my hair. So time लगता है. So if you don't want to get bored while you're coloring your hair, take someone with you, your friend or family member, or just take your headphones with. बट क्योंकि मैं ये व्लॉग फिल्म कर रही थी आप लोग के लिए एंड आई वॉज एक्साइटेड फॉर द हेयर कलर सो मुझे बोरियत बिल्कुल नहीं लगी. पूरे बालों में बालियाज हाइलाइट्स करने के बाद दे ऑल्सो अप्लाइड द हेयर फॉइल ताकि डेवलप हो पाए कलर अच्छे से. Asked me to wait for 10 minutes. So वो धीरे धीरे करके मेरे बालों को खोल रहे थे और वॉश कर रहे थे. जो नीचे नीचे पीछे वाले हाईलाइट्स ऑलरेडी डेवलप हो चुके थे पहले उसे वॉश किया गया और फिर 10 मिनट बाद जब ऊपर वाले हाईलाइट्स डेवलप हो गए, he was basically checking कि कलर डेवलप हुआ है कि नहीं. एंड वेन ही थॉट कि ओके डेवलप हो चुका है कलर, ही वॉश्ड माई हेयर अगेन यूजिंग शैम्पू एंड देन कंडीशनर. उसके बाद इट्स टाइम टू ब्लो ड्राई माई हेयर. और जब मेरे बाल गीले थे ना, इतना समझ नहीं आ रहा था कि क्या मेरे बाल में कलर डेवलप हुआ है कि नहीं. बट जैसे ही बालों का ब्लो ड्रायर शुरू हुआ, कलर दिखना शुरू हो गया था मेरे बालों में एंड आई वॉज लाइक वो आई कांट वेट कि जब वो मेरे बालों को स्टाइल कर लेंगे एंड देन आई कैन एक्चुअली सी हाउ द कलर लुक्स ऑन मी. सो फर्स्ट ही ब्लो ड्राइड माई एंटायर हेयर. उसके बाद यूजिंग 1 inch कर्लिंग वॉन्ड ही स्टाइल्ड माई हेयर एंड कर्ल्ड माई हेयर एंड एट दिस पॉइंट आई वॉज लाइक सो एक्साइटेड टू सी द फाइनल रिजल्ट. मैं चाह रही थी कि जल्दी से मैं मास्क निकालू घर जाके और देखू कि कैसा लग रहा है मेरे फेस पे.
So yes, this was the entire process. The entire process took around 3.5 hours to 4 hours. I was not bored at all. I was so excited and kind of nervous ki kaisa lagega hair color, but I am so happy with this hair color. This hair color looks so different in different lighting. ये artificial lighting में film किया है, जो salon में lighting थी ना वहाँ पे film किया गया है इसे. And you all can see that it looks so good. I mean there is golden highlights, there is lightness in the end of my hair. That is what I wanted. And उन्होंने मेरे roots को बिल्कुल भी touch नहीं किया, roots में बिल्कुल भी hair color apply नहीं किया. And I'm so happy with the result. So before and after भी आप देख सकते हो. मैंने before वाला film नहीं किया था, तो मैंने अपने पुराने video से before वाला part include कर दिया यहाँ पे. Guys, meet Manish. He did my hair today. Thank you so much, Manish. I really love it. Thank you. This is me couple of days later after coloring my hair, actually 4 days later, and I'm wearing the same top to maintain the continuity of this video. Now I want to talk about few points regarding this hair color. Firstly, kaun sa color maine karwaya. Color ka naam hai Walnut Lightest Brown color. I don't know the brand they used. I should have asked the hairstylist jab wo mere baalon ko color kar rahe the. So yeah, please don't do that mistake which I did. Do ask योर हेयर स्टाइलिस्ट अगर आप कलरिंग कराने चाह रहे हो कि कौन सा कलर का ब्रांड वो यूज़ कर रहे हैं. एंड द स्टाइल ऑफ दिस हेयर कलर इज कॉल्ड बालियाज. सो बालियाज वॉलनट लाइटेस्ट ब्राउन कलर. नाउ दिस कलर लुक्स डिफरेंट इन डिफरेंट लाइटिंग. अभी शाम का समय है, सो ये ऐसे डार्क ब्राउन लग रहा है. रात को तो और डार्क ब्राउन लगता है, और दिन में डे लाइट में धूप में इट लुक्स गोल्डन ब्राउन. सो वेन लाइट हिट्स माई हेयर इट लुक्स डिफरेंट इन डिफरेंट लाइटिंग. नाउ अबाउट द कॉस्ट. ओके, सो मैंने करवाया हेयर कट, उसके बाद हेयर कलर. सो द कॉस्ट ऑफ द हेयर कट वॉज 950 rupees. उन्होंने नीचे से ब्लंट कट किया, उसके बाद थोड़े बहुत मेरे बाल जो मैंने खुद ने काटे थे ना, यहाँ से कर्टन बैंग्स किया था, उसके बाद आई गेव सम लेयर्स सामने से, उसे उन्होंने ट्रिम किया. सो द कॉस्ट ऑफ द हेयर कट आई फेल्ट वॉज अ बिट एक्सपेंसिव. दूसरी जगह से करवाती तो कम प्राइस लगता. डेफिनेटली आई फेल्ट इट वॉज अ बिट एक्सपेंसिव. नाउ द कॉस्ट ऑफ द हेयर कलर वॉज 8,500 rupees फॉर माई हेयर टाइप. ओके, तो मेरे पास वॉल्यूम इतना नहीं है, तो उन्होंने पहले वॉल्यूम चेक किया, हेयर टाइप चेक किया. सो ही गेव मी अ टेंटेटिव कॉस्ट ऑफ 7,500 rupees टू 8,000 rupees प्लस टैक्सेस जीएसटी अ डे बिफोर व्हेन आई वेंट फॉर द कंसल्टेंसी. ओके, सो दैट्स द कॉस्ट ऑफ दिस हेयर कलर फॉर माई हेयर टाइप. एंड क्योंकि मैंने ऐसा हेयर कलर पहले नहीं करवाया है, सो आई डोंट हैव लाइक अ रेफरेंस कॉस्ट टू कंपेयर विद. 4 साल पहले जब मैंने बर्गंडी रेड कलर करवाया था, आई वॉज नॉट हैप्पी विद द हेयर कलर, यू नो, क्योंकि कलर बहुत छूटता था. मैं सफ़ेद कपड़े पहन नहीं पा रही थी क्योंकि उसमें कलर लग जाता था. सो द क्वालिटी ऑफ द कलर दैट दे यूज वॉज नॉट गुड. और तब मैंने 6,000 rupees पे किए थे, तब 6,000 rupees. सो या आई डोंट हैव अ रेफरेंस कॉस्ट टू लाइक कंपेयर द कॉस्टिंग दैट दे चार्ज्ड मी. डेफिनेटली डिफरेंट जगह पे एंड शहर पे डिफरेंट कॉस्टिंग तो रहेगी, दैट इज फॉर श्योर. ऑल्सो ही टोल्ड मी दैट ये हेयर कलर काफ़ी लंबे समय तक लास्ट करेगा मेरे बालों में. मैं अपने बालों को एक बार ऑलरेडी धो चुकी हूँ और बिल्कुल भी कलर नहीं निकला. मैंने तो रेगुलर शैम्पू यूज किया था, बट ही सजेस्टेड मी टू गेट अ शैम्पू लाइक हेयर कलर ट्रीटेड वाला शैम्पू. सो इफ यू हैव कलर्ड योर हेयर एंड यूज्ड अ हेयर कलर ट्रीटेड शैम्पू, देन डू लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो, आई मीन विच ब्रांड यू आर यूजिंग. आई एम स्टिल लुकिंग फॉर अ शैम्पू बिकॉज द शैम्पू दैट ही सजेस्टेड वाज सो एक्सपेंसिव, एंड आई वाज लाइक नो, आई एम नॉट गोना स्पेंड मोर मनी ऑन लाइक शैम्पू. सो या, सो दैट्स एवरीथिंग अबाउट दिस हेयर कलर. मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ इस हेयर कलर को लेके. डेफिनेटली जब हम हेयर कलर कराते हैं तो उसका एक मेंटेनेंस होता है, वो हमें रखना पड़ता है, अदरवाइज आपके बाल अच्छे नहीं लगते, यू नो, ऐसे झाड़ू जैसे लगेंगे नीचे से. And we don't want that. Yeah, that's a whole new topic to discuss and talk about. So this is it for today's video. I really hope aapko aaj ka video pasand aaya. Agar pasand aaya, then please make sure to subscribe to my channel if you haven't already. Like this video, comment in this video, share this video with your friends and family. Aur main aapse baad mein milti hu with brand new content for this channel. Yeah, see you next time. Bye guys. I love you.